बारे में सारी बात बताता है और बोलता है, आप कल ही उस लड़की के मम्मी पापा से बात कर लीजिए, मैं उसी लड़की से शादी करूंगा। ठीक है बेटा, अगर तुमने खुद पसंद की है तो कोई अच्छी लड़की ही होगी, हम कल ही उसके माँ बाप से बात कर लेंगे। फिर अगले दिन ठाकुर और ठाकुराइन लक्ष्मी के घर जाते हैं और उसके माँ बाप से बात करके कुमार की शादी तय कराते हैं। लक्ष्मी की कुमार से शादी के बारे में सुनकर लक्ष्मी के पिता बोलते हैं, अरे ठाकुर जी, आप लोग कहाँ बड़े आदमी, मेरी इतनी हैसियत नहीं कि मैं आपको दहेज दे सकूं। अरे रामू, ये कैसी बातें कर रहे हो तुम? मैं तुमसे क्या दहेज लूंगा? और मेरे पास भगवान का दिया सब कुछ है, बस एक लक्ष्मी जैसी बेटी की कमी थी, वो तुम पूरी कर सकते हो, इसलिए मैं तुम्हारी बेटी का हाथ मांगने आया हूँ। ठीक है ठाकुर जी, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मेरी बेटी तो खुश नसीब है।